ये मशीन का नाम है सिगा प्रो। ये फायर अलार्म 8 वाट फायर अलार्म सिस्टम का डिटेक्टर का काम करता। इसमें डर्टी हटाते हैं हमें और उसका बाद क्लियर हो जाती है। ये 8 वाट डिटेक्टर जहाँ जहाँ डर्टी लेवल में है तो डर्टी हटा देता है, 0 कर देता %। ये मशीन का काम यही है।